हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। जय हिंद, जय भारत। इधर उधर की बातें ना करते हुए मैं डायरेक्ट मुद्दे की बात पे आता हूँ। बहुत लोगों को ये डाउट है कि बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के टाइपिंग टेस्ट में बैक स्पेस अलाउड है या नहीं है। तो मैं डायरेक्ट आरटीआई लगाकर ये पता करके लाया हूँ आप लोगों के लिए। तो आप लोग यहाँ देख सकते हैं कॉलम नंबर 3 में लिखा हुआ है कि बैक स्पेस की अनुमति दी जाएगी। ठीक है, आप खुद से पढ़ लीजिए इसको स्क्रीनशॉट लेके देखकर। ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए सभी दोस्तों को, ताकि सबके पास ये जानकारी पहुंच पाए और सबका डाउट क्लियर हो पाए। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।